ज़रा फ़र्ज़ कीजिए आपका एक 4 से 5 साल का बच्चा है जिसको थोड़ी-सी खाँसी और ज़ुकाम होने के बाद आप अपने नज़दीकी डॉक्टर के पास लेकर जाते हैं। डॉक्टर उसको एक कफ सिरप जिसका नाम कोल्ड ड्रिप होता है वो प्रेस्क्राइब करता है। वो कफ सिरप लेने के बाद आपके बच्चे की तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब होती है, उसको लगातार वॉमिटिंग होनी शुरू हो जाती है और इतना ही नहीं, उसको किडनी फ़ेलियर हो जाता है। आप उसको लगातार डायलिसिस के लिए लेकर जाते हैं लेकिन आपका बच्चा नहीं बच पाता। ये कोई कहानी नहीं, ये कोई मनगढ़ंत कहानी नहीं, हकीकत है। एक दवाई है कोल्ड ड्रिप जिससे अभी तक 14 बच्चों की मौत हो चुकी है। 11 बच्चे की मौत केवल अकेले मध्य प्रदेश के अंदर हुई है। सेसान फार्मास्यूटिकल्स नाम की तमिलनाडु की एक कंपनी इस कोल्ड ड्रिप को मैन्युफैक्चर करती है। इसके एसआर 13 बैच के अंदर डाइथिलीन ग्लाइकोल नाम का एक इंटॉक्सिकेटेड इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट पाया गया, जिसकी अमाउंट 48.6% इस कफ सिरप के अंदर पाई गई। डॉक्टर्स के मुताबिक और इंडस्ट्रियल एक्सपर्ट्स के मुताबिक अगर ये सॉल्वेंट किसी भी दवाई के अंदर पाया जाता है तो उसका मतलब ये दवाई जो है वो एडल्ट्रेटेड है, कॉन्टेमिनेटेड है और ह्यूमन कंजप्शन के लिए अनसेफ है। इतनी भारी तादाद में इस इंसॉल्वेंट का इस दवाई के अंदर पाया जाना कितना बड़ा फेलियर को दर्शाता है, जिसके बाद मध्य प्रदेश सरकार ने सिसान फार्मास्यूटिकल्स के सभी प्रोडक्ट्स को बैन कर दिया है। इतना ही नहीं, उत्तर प्रदेश ने भी इस कोल्ड ड्रिप दवाई को बैन कर दिया और काफ़ी सारी सरकारों ने कदम उठाए हैं। जो ये सिसान फार्मास्यूटिकल्स है इसके मेकर्स के ऊपर एफआईआर दर्ज कर ली गई है। इतना ही नहीं, डॉक्टर प्रवीण सोनी जिसने इस मेडिसिन को प्रेस्क्राइब किया था उनके ऊपर भी एफआईआर दर्ज करके अरेस्ट कर लिया गया है। अब सवाल ये, जिन मासूम बच्चों की जानें गई उसकी जवाबदेही कौन तय करेगा? क्या केवल एक बैच, अकेले बैच, उसी बैच के अंदर ये टॉक्सिकेटेड सॉल्वेंट पाया गया और बैचेस की जानकारी इन्वेस्टिगेशन कब होगी? इसके अलावा किस किस जगह पर अभी भी ये जो कोल्ड ड्रिप नामक मेडिसिन कफ सिरप है बिक रहा है, उसकी पुष्टि कब होगी और उसके ऊपर कब रोक लगेगी? इस लापरवाही का जिम्मेदार कौन होगा और किसके ऊपर इसका जुर्माना और भारी सजा दी जाएगी? इसको लेकर आपका क्या सोचना है? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए।